जब भी हम सड़क पर बाहर निकलते हैं तो हम कई तरह की आवाज़ें सुनते हैं। उनमें से एक होता है बस का हॉर्न। इसे सुन के कभी हमें गुस्सा आता है तो कभी हंसी भी आती है। आज हम आपके सामने लाए हैं एक ऐसा इंसानी हॉर्न जिसे बजाने के लिए किसी बैटरी की आवश्यकता नहीं पड़ती और ये एक साथ कई तरह की आवाज़ें निकाल सकता है। तो चलिए देखते हैं वीडियो। अब बड़का हो बॉस के हॉर्न बजाओ तो आनंद बॉस के हॉर्न बजाओ। आनंद राणा बॉस के हॉर्न बजाओ। अब पटना वाला बॉस के हॉर्न बजाओ। हाँ।